अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं व्यूवर्स। आज एक और हमारे पास पिजड़ आई है। इस गाड़ी के अंदर बहुत सारे इश्यूज़ आ रहे थे, बहुत सारे कोड्स आ रहे थे। तो मिस फायर का इशू आ रहा था, टाइमिंग का इशू आ रहा था। इस पे हमारी टीम काम कर रही है। आप हमारे साथ एंड तक बने रहिए। जी व्यूअर्स, गाड़ी अब 110% कंप्लीट हो गई है। गाड़ी के अंदर जितने भी इश्यूज़ आ रहे थे हमने सॉल्व कर दिए हैं और गाड़ी अब हम कस्टमर को हैंड ओवर करने जा रहे हैं। अगर आपकी गाड़ी के अंदर भी किसी किस्म का कोई इशू आ रहा है तो आप अरशद ऑटो वर्कशॉप पर रब्ता कर सकते हैं। थैंक यू।